बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी का स्पेशलिस्ट, बड़ा मेहरबानी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अगर किसी को शदीद खांसी हो और गले में भी दर्द हो तो 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस मिक्स करके रात को सोते वक्त पी लें। पीने के बाद मरीज कुली ना करे, वैसे ही सो जाए। 3 रातें मुसलसल ये अमल करें, इंशाअल्लाह खांसी और गले की खराबी दूर हो जाएगी।